रेफ्रिजरेटर, जिसे हम आम भाषा में फ्रिज कहते हैं, आजकल हर किचन में अवेलेबल है। जैसे जैसे फैमिली मेम्बर्स की संख्या बढ़ती जाती है, वैसे हमें रेफ्रिजरेटर को अपडेट करना पड़ता है। इसी अपडेशन के मद्देनज़र मैं अमृता लेकर आई हूँ LG के 420 लीटर रेफ्रिजरेटर का फुल डिटेल रिव्यू। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है, उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। तो ये है LG का 420 लीटर 4 स्टार फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर, जो कि मीडियम फैमिली के लिए बहुत ही उपयोगी है। ये 4 स्टार रेटेड इफ़िशिएंट होने के कारण आपकी बिजली का खर्च काफ़ी कम कर देगा। यानी कि ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है जो कि लॉन्ग टाइम में आपको काफ़ी फ़ायदा देगा। इसमें लगा स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर बहुत ही साइलेंट और फ्रेश रिटेंशन देता है। इसका मॉइस्ट बैलेंस क्रिस्पर फ्रिज के अंदर सफिशिएंट मॉइस्चर को बनाए रखता है ताकि सब्जियां और फल ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहे। इसमें एक लेटिकेट टाइप फ्रूट बॉक्स कवर भी है जो ज़्यादा मॉइस्चर को अंदर आने से रोकता है। इसमें 2 लीटर बॉटल स्टोरेज भी है ताकि आप अपनी बोतलों को आसानी से रख सके। इसका स्मार्ट डायग्नोसिस किसी भी तरह की टेक्निकल समस्या को पहचान कर सॉल्व कर देता है। इसमें लगा ऑटो स्मार्ट कनेक्ट इसे आसानी से इन्वर्टर से कनेक्ट करता है ताकि पावर जाने के समय इसे आसानी से बैकअप मिल सके। इसकी प्राइस आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएगी 57,990 रुपीज़ की, जो कि बहुत ही भारी डिस्काउंट में आपको 43,990 रुपीज़ में अवेलेबल है। इसका बेस्ट बाइंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके इसे बाय कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।